तो हेलो एंड हाय गाइस, हम लोग महिंद्रा ट्रैक्टर वर्सेस टाटा ट्रक में देखते हैं इन दोनों व्हीकल्स में से कौन सी व्हीकल्स जीतती है। और इसमें से जो भी व्हीकल्स जीतेगी वो नेक्स्ट राउंड में जाएगी। तो यहाँ पे ट्रैक्टर हार चुकी है, ये ट्रक जीत चुकी है। और अब देखते हैं ट्रैक्टर वर्सेस फॉर्च्यूनर, और ये दोनों आ चुके हैं। देखते हैं इसमें से कौन सी कार या व्हीकल जीतती है। तो इसमें भी शायद फॉर्च्यूनर ही हारेगा, क्योंकि फॉर्च्यूनर देख के पता चल रहा है ये इस तरीके से अपने कार को लेके जा रहा है। और इस राउंड में फॉर्च्यूनर हार चुका है। और देखते हैं अभी फॉर्च्यूनर के पास चांस है। फॉर्च्यूनर हार चुका है। और ट्रैक्टर वर्सेस टाटा, महिंद्रा की ट्रैक्टर और महिंद्रा की थार में देखते हैं कंपटीशन करवा कौन सी व्हीकल जीतती है। और यहाँ पे तो महिंद्रा थार जीत रही है और ट्रैक्टर हार रही है। महिंद्रा थार के लिए आप सब वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।